धो रहे हैं। देखिए ये रही सारा पूरा बाल्टी में। अभी गाड़ी को चमकाएं पहले, देख सकते हैं दोस्तों। गाड़ी की कंडीशन घर के लोग ख़राब कर देते हैं चला चला कर। देखिए इसका इंजन देख सकते हैं दोस्तों, कितना बेहतरीन क्वालिटी का दिया है स्वराज। थोड़ा सा दम नहीं तोड़ता है। यहाँ का पेंट झड़ गया है दोस्तों।